نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ رب العزت نے ہمیں زندگی گزارنے کا جو دستور اور قانون عطا فرمایا ہے اسے ہم دین اسلام کہتے ہیں۔ دین اسلام انتہائی آسان دین ہے۔ عام طور پہ لوگوں کے دل و دماغ میں یہ بات پائی جاتی ہے کہ دین پہ عمل کرنا بہت مشکل ہے، اس زمانے میں تو دین پہ عمل ہو ہی نہیں سکتا، دین پہ عمل کرنا ہمارے بس کا روگ نہیں ہے۔ عام لوگ یہ بات کرتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بہت واضح طور پہ فرمایا ہے کہ یہ دین آسان ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما جعل اللہ علیکم فی الدین من حرج، اللہ نے تم پر دین میں کوئی تنگی نہیں رکھی ہے۔ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے، تنگی نہیں چاہتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدین یسر، دین آسان ہے، دین پہ عمل کرنا کوئی دشوار نہیں ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ دین کیسے آسان ہے، تو پہلی بات تو یہ سمجھ لیں کہ ہماری اس دین میں کچھ اعمال ایسے ہیں جن کا کرنا بہت آسان اور ان پہ ملنے والا اجر ہمارے تصور سے بھی زیادہ ہے۔ ایک لفظ ہے سبحان اللہ، سبحان اللہ پڑھنے پہ کوئی ایک سیکنڈ بھی نہیں لگتا، کوئی بندہ پڑھتا ہے تو صحت پر منفی اثر نہیں پڑتا، دنیا کے کام کاج میں بھی کوئی خلل واقعہ نہیں ہوتا، بندہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آسانی سے پڑھ سکتا ہے، کوئی دشواری نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ نصف المیزان، جو بندہ ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لیتا ہے تو میزان کا ترازو اجر سے آدھا بھر جاتا ہے۔ والحمدللہ تملأ المیزان، اور جو بندہ ایک مرتبہ الحمدللہ پڑھ لیتا ہے تو میزان کا ترازو پورا اجر سے بھر جاتا ہے۔ اور یہ میزان کا ترازو کتنا بڑا ہے، حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ مجھے میزان کا ترازو دکھا دیجئے، فأراه كل قفة كما بين المشرق والمغرب، اللہ تعالیٰ نے میزان کے ترازو کا ایک ایک پلڑا اتنا بڑا دکھایا جیسا کہ مشرق سے لے کے مغرب تک کا فاصلہ ہوتا ہے، اتنا بڑا میزان، اتنا بڑا ترازو۔ فلما رآہ غشی علیہ، جب داود علیہ السلام نے دیکھا وہ تو بے ہوش ہو گئے۔ فلما افاقہ،
जब उनको इफाका हो गया, قال अर्ज किया, الهي من ذا الذي يقدر ان يملا كفته حسنات, अल्लाह कौन ऐसा बंदा है जो इतने बड़े पलड़े को नेक आमाल से भर सके। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, या दाऊद, ऐ मेरे महबूब दाऊद अलैहि सलाम, इन्नी इज़ा रज़ीतु अन अब्दिन, मैं जब किसी बंदे से राजी हो जाता हूँ, मलअतहु बितमरतिन वाहिदा, इतने बड़े पलड़े को एक खजूर के साथ भर देता हूँ। इतना बड़ा पलड़ा एक खजूर के साथ अल्लाह ताला भर देता है। जी हाँ, मैं कई मर्तबा दोस्तों से कहा करता हूँ कि ये जो हमें उलमा कहते हैं कि नेक अमल का अजर 10 गुना मिलता है, कभी कहते हैं 70 गुना मिलता है, कभी कहते हैं 700 गुना मिलता है, सच्ची बात यह है कि ये सारे आदाद व शुमार सिर्फ हमें समझाने के लिए हैं, वरना अल्लाह ताला जब देने पे आता है, बंदों के आदाद व शुमार ख़त्म हो जाते हैं, अल्लाह की देन ख़त्म नहीं होती। ये करोड़ किया, अरब किया, खरब किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आता के सामने खरब हा खरब भी कोई हैसियत नहीं रखते। अल्लाह ताला की देन, अल्लाह की आता इससे भी ज्यादा और उससे भी ज्यादा और उससे भी ज्यादा। तो एक मर्तबा सुबहान अल्लाह पढ़ने पे मीज़ान का तराजू आधा भर जाता है, एक मर्तबा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने पे मीज़ान का तराजू पूरा भर जाता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त हवा में उड़ रहा था, एक देहाती बंदा खेत में काम कर रहा था, तो तख्त हवा में उड़ता हुआ नजर आया तो बे इख्तियार जबान से सुबहान अल्लाह निकला। अल्लाह ताला ने ये अल्फाज हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कान में पहुंचा दिए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तख्त को हुक्म दिया कि उतर जा, तख्त ज़मीन पे उतरा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस देहाती से मुलाकात की, पूछा कि ये सुबहान अल्लाह आपने कहा था? अल्लाह के नबी, आपकी अजमत को देखा, आपकी जलालत शान को देखा, आपके बुलंद मरतबे को देखा, बे इख्तियार जबान से सुबहान अल्लाह निकला। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आपको मेरी सल्तनत की अजमत का एहसास तो हो गया, लेकिन आपने जो एक मर्तबा सुबहान अल्लाह कहा है उसकी अजमत का एहसास नहीं हुआ। कसम है उस परवरदिगार की जिसने मुझे ये सल्तनत अता फरमाई है कि आपका एक मर्तबा सुबहान अल्लाह कहना मेरी पूरी सल्तनत पर फजीलत रखता है। मेरी सल्तनत ख़त्म हो जाएगी लेकिन आपका ये एक बार सुबहान अल्लाह कहना बाकी रहेगा, क़ियामत के दिन आपकी निजात का ज़रिया बनेगा। अमल मुख्तसर और सवाब बहुत ज़्यादा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को फरमाया, तुम में से कोई बंदा रात को 10 पारे तिलावत किए बग़ैर न सोए, तुम में से कोई बंदा रात को 10 पारे तिलावत किए बगैर न सोए। सहाबा ने अर्ज किया कि अल्लाह के नबी, एक रात, 2 रातें, 3 रातें तो ऐसा किया जा सकता है, लेकिन उम्र भर का मामूल बनाना तो बहुत दुश्वार है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के बंदो, तुम्हें सूरत इखलास याद नहीं है? अर्ज़ किया, अल्लाह के नबी, हमें याद है। फरमाया, एक मर्तबा सूरत इखलास पढ़ना 10 पारे तिलावत के बराबर समझा जाता है। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस्समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कितना मुख्तसर अमल, लेकिन उस पे मिलने वाला सवाब 10 पारे तिलावत के बराबर। अब मैं आपको बताऊं कि हम पढ़ते हैं अलिफ लाम मीम, उस पर मिलती हैं 30 नेकियां। हम अगर लंबी आयत पढ़ेंगे तो नेकियां और ज़्यादा हो जाएंगी, अगर हम पूरा पारा पढ़ेंगे तो हम नेकियों को शुमार नहीं कर सकते।
अगर 10 पारे पढ़ लें तो फिर तो हम नेकियों का तसव्वुर नहीं कर सकते, इतनी नेकियां मिल जाएंगी। और एक बार सूरत इखलास पढ़ने पे हमें ये 10 पारे सवाब, तिलावत का सवाब मिल सकता है, इसमें कोई ममानहत नहीं है। तो मेरे भाइयों, हमें चाहिए कि हम जिंदगी का लम्हा लम्हा इन आमाल के करने में और आखिरत के लिए जखीरा बनाने में सर्फ किया करें। अब मैं आपको अगली बात बताऊं वजाहत के साथ कि ये जो सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह जैसे कलिमात हैं, ये तो हम चलते फिरते पढ़ सकते हैं, काम काज के दौरान भी पढ़ सकते हैं, वजू है तो फिर भी पढ़ सकते हैं, बेवजू हैं तो फिर भी पढ़ सकते हैं। और ये जो सूरत इखलास है या कुरान पाक की कोई भी सूरत हो, ये हम कुरान को हाथ लगाएं तो फिर तो बावजू होना जरूरी है। और अगर हम जबानी पढ़ते हैं तो बगैर वजू की भी पढ़ सकते हैं। हाँ, अगर बंदे को गुसल की जरूरत है, गुसल बंदे पर लाजिम है, तो फिर हम ये कुरानी सूरतें जबानी नहीं पढ़ सकते। अगर गुसल लाजिम नहीं है, सिर्फ ये है कि वजू नहीं है, तो फिर चलते फिरते पढ़ सकते हैं, काम काज के दौरान भी पढ़ सकते हैं। इसी तरीके से घरों में खवातीन घर का काम काज करते हुए ये कुरान पाक की सूरत ही भी पढ़ सकती हैं, सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह भी पढ़ सकती हैं। हाँ, जब उजर के अय्याम होते हैं उनमें कुरान की तिलावत तो नहीं कर सकते, न जबानी कर सकती हैं, न कुरान खोल के कर सकती हैं। और इसके अलावा अगर वो उन अय्याम में सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, दुरूद शरीफ ये अज़कार पढ़ती हैं तो कोई ममानअत नहीं है, उन अय्याम में भी ये अज़कार पढ़े जा सकते हैं। और वही लोग समझदार होते हैं जो ज़िंदगी के लम्हात की कदर कीमत को पहचानते हैं। मेरे भाइयों, जब क़ियामत का दिन होगा, सूरज एक नेज़े के बराबर आ चुका होगा और ज़मीन पीतल की बनी हुई होगी, ऐसी हालत में एक बंदे को बुलाया जाएगा, मीज़ान के तराजू पे उसके आमाल को तोला जाएगा तो कहा जाएगा कि आपके नेक आमाल बुरे आमाल दोनों बराबर हो गए हैं। अब अगर आपके पास एक नेकी और होती तो आपके नेक आमाल का पलड़ा भारी हो जाता, आपको जन्नत मिल जाती। आप कहीं से एक नेकी मांग के ले आए तो आपके लिए जन्नत में जाना आसान हो जाएगा, वो बड़ा मुतमईन हो जाएगा कि एक नेकी मुझे बहुत आसानी से मिल जाएगी। आखिर मेरे वालिदैन भी हैं, मेरी औलाद भी है, मेरी बीवी भी है, बहन भाई भी हैं, आजकल की जुबान में मेरे इतने फॉलोअर्स हैं और मेरे इतने फ्रेंड्स हैं फेसबुक पे, पता नहीं किस चीज़ पे, तो मेरे इतने सारे लोग, कोई तो एक नेकी दे देगा। लेकिन जब ये हशर के मैदान में नेकी की खातिर इधर उधर भागना शुरू कर देगा, भाग भाग के थक जाएगा, कोई बंदा उसको एक नेकी देने का रवादार नहीं होगा, तो उस दिन हम एक नेकी की खातिर इतने परेशान फिर रहे होंगे, हमें एक नेकी कहीं से नहीं मिलेगी। और आज हम मिनटों में नहीं, सेकेंडों में हम लाखों नेकियां कमा सकते हैं और फिर भी हम गफलत का मुजाहरा करते हैं। फिर ऊपर से ये कहते हैं कि दीन पे अमल करना बहुत दुश्वार है। पुराने जमाने में एक खातून दूसरी खातून से कहने लगी कि बहन, एक तरफ मेरी 8 रोटियां पक गईं, दूसरी तरफ मेरा एक पारा मुकम्मल हो गया। 8 रोटियां पक गईं तो उधर एक पारा मुकम्मल हो गया। अगली ने कहा कि घर का सालन पक गया तो 1000 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह का विरद मुकम्मल हो गया। अब जब उस जमाने की खवातीन कुरान की तिलावत करते हुए रोटियां पकाया करती थी, जिक्र करते हुए सालन बनाया करती थी, फिर उस सालन के, उस रोटी के खाने वालों पर अच्छे असरात पड़ा करते थे, फिर वो नेक मुत्तकी परहेजगार बना करते थे। और आज तो अफसोस से कहना पड़ता है कि आटा भी गूंद रही होती है तो कानों में हैंड फ्री लगा होता है, इस हैंड फ्री ने फसाद बर्पा कर दिया। सालन बना रही होती है उस वक्त भी हैंड फ्री साथ होता है, हैंड फ्री के बगैर न खाना बनता है न खाना खाया जाता है, खाने वाली भी हैंड फ्री लगा के गाने सुन सुन के खा
रहे होते हैं, पकाने वाली अभी हैंड फ्री लगा के पका रही होती हैं, फिर हमने देख लिया कि माशरे के अंदर ये गाने वाले और अदाकार और फिल्मकार तो बढ़ते जा रहे हैं, टिकटॉक पे लोग लगे होते हैं तो दूसरी चीजों पे लोग लगे होते हैं और अपनी एक्टिंग कर रहे होते हैं और एक्टिंग का सिलसिला बढ़ता जा रहा है, क्योंकि हमारी खाने में भी उसके असरात, पकाने में भी उसके असरात, यहाँ तक कि कई मर्तबा लोग सो जाते हैं, वो गाने सुन रहे होते हैं और सुनते सुनते सो जाते हैं और पूरी रात गाने चल रहे होते हैं और कानों में आवाज पड़ रही होती है, तो जाहिरी बात है कि असरात तो पड़ने ही हैं। अच्छा जमाना था जब कोई बंदा रात के आखिरी पहर बस्ती में से गुजर रहा होता था तो बस्ती के दाएं बाएं के मकानात से कुरान पाक की तिलावत की आवाजें आ रही होती थी, तहज्जुद का वक्त होता था, नूर उतर रहा होता था, घर घर से तिलावत की आवाजें आ रही होती थी, कहीं से ला इलाहा इल्लल्लाह की ज़र्बों की आवाजें आ रही होती थी, कहीं से कोई दुआ में सिसकियां ले रहा होता था और वही सिसकियों की आवाजें दरवाजे तक आ रही होती थी। एक वो वक्त था और एक आज का वक्त है, आप रात को 11 बजे 12 बजे 1 बजे बस्ती में से गुजरेंगे, दाएं बाएं के घरों से आपको इंडिया के गानों की आवाजें सुनने को मिलेंगी, फिल्मी डायलॉग सुनने को मिलेंगे, और जब रात का आखिरी पहर होता है, जब इबादत का वक्त होता है, उस वक्त ऐसी खामोशी छाई हुई होती है जैसा कि इंसानियत अपना जनाजा खुद कंधों पे उठा के लेके जा रही है। उस जमाने में रात के आखिरी पहर जब कोई बंदा बस्ती से गुजर रहा होता था तो घरों से छोटे छोटे बच्चों के रोने की आवाजें आ रही होती थी। ये छोटे छोटे बच्चे क्यों रो रहे होते थे कि ख्वातीन तहज्जुद की नमाज के लिए उठ जाती थी, तहज्जुद की नमाज पढ़ने के बाद फिर अपनी झूली फैला के अपने हाथ उठा के अपने नौजाइदा बच्चे के लिए दुआएं मांगती थी, लंबी दुआ मांगने के बाद फिर सोचती थी कि तहज्जुद का वक्त है, नूर उतर रहा है, रहमत नाजिल हो रही है, इस वक्त अगर बच्चे को दूध पिलाया जाए तो बच्चे पर इसके अच्छे असरात पड़ते हैं, चुनांचे वो अपने बच्चों को जबरदस्ती जगाया करती थी, फिर अपनी गोद में लेटा के अपने सीने का दूध पिलाना शुरू कर देती थी, नूर उतर रहा होता था, बच्चा दूध पी रहा होता था, माँ की जबान पे सूरत यासीन की तिलावत चल रही होती थी, तो ऐसी माओं की गोद में पलने वाले बच्चे सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी बना करते थे, तारिक बिन ज़ियाद बना करते थे, जुनैद बगदादी और बायजीद बुस्तामी बना करते थे। चाहिए कि हम अपनी हकीकत को पहचाने, आने वाले हकायक से हम कभी गाफिल ना हों, हमने मौत का सामना करना है, मौत के बाद वाली जिंदगी का सामना करना है, उसके लिए हम तैयारी किया करें, जिंदगी का लम्हा लम्हा कीमती बनाएं। छोटे छोटे असगार होते हैं लेकिन उन पर मिलने वाला अजर बहुत ज़्यादा होता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई बंदा एक मरतबा सूरत यासीन पढ़ लेता है, एक बार सूरत यासीन पढ़ने पे 10 मरतबा पूरा कुरान ख़त्म करने का सवाब अता कर दिया जाता है। सूरत यासीन पढ़ने में 5 मिनट लग जाते हैं, 10 मिनट लगते होंगे, लेकिन 10 मरतबा पूरा कुरान ख़त्म करने का सवाब अता कर दिया जाता है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आता है, ये वही दीन है जिसके बारे में हम कहते हैं कि दीन पे अमल करना बहुत मुश्किल है। मक्का मुकर्रमा में जन्नतुल मुअल्ला कब्रिस्तान में एक बुजुर्ग किसी दरख्त के नीचे लेटे हुए थे तो उनको नींद आई, तो नींद के दौरान ख्वाब नजर आया, वो फरमाते हैं कि मैंने यूं देखा जैसे कब्रिस्तान के मुर्दे कब्रों से निकल चुके हैं और मुख्तलिफ टूलियों के शक्ल में बैठे हुए हैं, तो मैं डर गया, मैंने मुर्दों से पूछा कि क़यामत वाकया हो गई, उन्होंने कहा क़यामत तो वाकया नहीं हुई, तो मैंने पूछा फिर आप लोग क्यों टूलियों की शक्ल में बैठे हैं, तो किसी ने जवाब दिया कि दरअसल पिछले साल इस रास्ते से एक आदमी गुजरा, उसने सूरत इखलास पढ़ ली और उसका सवाब कब्रिस्तान के सारे मुर्दों को बख्श दिया, उस वक़्त से लेके आज तक पूरा साल गुजर चुका है, हम वो सवाब आपस में तकसीम कर रहे हैं, ख़त्म नहीं हो रहा।
कब्रिस्तान के सारे मुर्दे एक मर्तबा सूरत इखलास का सवाब तकसीम कर रहे हैं, ख़त्म नहीं हो रहा। पहले ये बात मुझे समझ नहीं आ रही थी, मेरा ख्याल था ख्वाब है तो ख्वाब की क्या हकीकत है, लेकिन जब मैंने ये हदीस पढ़ी कि एक मर्तबा सुबहानअल्लाह पढ़ने पे मीज़ान का तराजू आधा भर जाता है और मीज़ान का तराजू मशरिक से लेके मगरिब तक का बड़ा है, तो फिर मैंने कहा सूरत इखलास का सवाब तो सुबहानअल्लाह पढ़ने से कहीं ज़्यादा है, तो फिर तो एक कब्रिस्तान के मुर्दे किया पूरी दुनिया के कब्रिस्तानों के मुर्दे भी इकट्ठा हो जाएंगे फिर भी यह सवाब खत्म नहीं कर सकेंगे। तो मैं अर्ज कर रहा था कि हमारा दीन बहुत आसान और आसानी वाला एक पहलू तो ये है कि बहुत सारे आमाल ऐसे हैं जिनका करना आसान, उन पे मिलने वाला अजर बहुत ज्यादा है। दीन में आसानी का दूसरा पहलू ये है कि हम जो इबादत करते हैं इस पर तो हमें सवाब मिलता ही है, इबादत के अलावा हम जो रोजमर्रा की मसरूफियात रखते हैं, खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, सोते हैं, लिबास पहनते हैं, कारोबार करते हैं, मजदूरी करते हैं, खेतों में काम काज करते हैं, ये सारे काम भी अच्छी नीयत की वजह से इबादत बन जाते हैं। नमाज पर तो सवाब मिलता है, लेकिन दीन इस्लाम की खूबसूरती यह है कि आप फसल काटने में मसरूफ होते हैं उस पर भी सवाब मिले, आप दुकान पर बैठे कारोबार कर रहे होते हैं उस पर भी सवाब मिलता है, जिक्र करने पर तो सवाब मिलता है। दीन इस्लाम की खूबसूरत यह है कि हम पानी पीते हैं उस पर भी सवाब मिलता है, खाना खाते हैं उस पर भी सवाब मिलता है, शर्त यह है कि हम अपने आमाल के लिए अच्छी नीयत कर लिया करें। मेरे शेख मुर्शिद हजरत मौलाना हाफिज पीर जुल्फकार अहमद साहब नक्शबंदी मुजद्दीदी दामत बरकातुहुल आलिया फरमाते हैं कि नीयत के हवाले से हमारे यहां दो कमजोरियां पाई जाती हैं हमारे इस मुआशरे में, एक तो है बदनीयती। बदनीयती का माना यह है कि एक आदमी नमाज पढ़ता है लेकिन अल्लाह की रजा के लिए नहीं पढ़ता, बल्कि इसलिए पढ़ता है कि ये लोग मुझे देखें और वो कह दें बड़ा नेक है। एक आदमी हज पे जाता है अल्लाह की रजा के लिए हज नहीं करता, सिर्फ इसलिए कि लोग देखें तो कहते बड़ा नेक है हाजी साहब, ये है बदनीयती, इसका बड़ा नुकसान है। लेकिन इससे ज्यादा नुकसान बेनीयती का है कि बहुत सारे काम ऐसे हैं कि अच्छी नीयत की वजह से वो इबादत बन सकते हैं लेकिन नीयत न होने की वजह से हमें सवाब नहीं मिलता। खाना खाना अगर अच्छी नीयत है तो खाना खाना इबादत बन जाता है, पानी पीना इबादत बन जाता है अगर अच्छी नीयत है, अच्छा कपड़ा पहनना इबादत बन जाता है, अच्छा मकान बनाना इबादत बन जाता है, खेत में काम करना इबादत है, दोस्तों के साथ मुलाकात करना इबादत है, बीवी बच्चों के साथ हंसी मजाक करना इबादत है, बशर्ते के हमारी नीयत सही हो जाए। हर अमल के लिए अच्छी नीयत किया करें, हमारे रोजमर्रा के आमाल इबादत का दर्जा पा जाएंगे और ये इस दीन इस्लाम की खूबसूरती है। हमारे घरों में ख्वातीन सुबह से लेकर शाम तक जापानी मशीन की तरह भाग भाग के काम करती हैं, करती हैं और करना पड़ता है और करना चाहिए, उनकी जिम्मेदारी है। लेकिन क्या अच्छा होता कि ख्वातीन खाना पकाने से पहले, बर्तन धोने से पहले, कपड़े धोने से पहले अच्छी नीयत करती तो बर्तन धोना भी इबादत बन जाता, खाना पकाना भी इबादत बन जाता, कपड़े धोना भी इबादत बन जाता, सुबह से लेके शाम तक की तमाम तर भाग दौड़ अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा का जरिया बन जाती, लेकिन नहीं करते। मर्द हजरात सुबह से लेकर शाम तक 10 घंटे 12 घंटे भाग भाग के काम करते हैं, किस लिए करते हैं, कहते मजबूरी है काम तो करना पड़ता है, मजदूरी करते हैं क्यों करते हैं मजबूरी है काम तो करना पड़ता है, कारोबार करते हैं कहते मजबूरी है, बीवी है बच्चे हैं तो कमाना तो पड़ता है। भाई ये मजबूरी का लफ्ज दरमियान से निकालें, ये कह दें कि इबादत है, इबादत है, पकाना इबादत, कमाना इबादत, खाना इबादत,
इबादत, खिलाना इबादत, बशर्ते कि हमारी नीयत सही हो जाए। अपने अहलो आयाल के लिए ये मर्द हजरात जो भाग दौड़ करते हैं, इस पे इनको अजर नहीं मिलेगा लेकिन इनको चाहिए कि घर से निकलते वक्त ये कह दिया करें कि ये मैं अपने अहलो आयाल पे खर्च करूंगा और मेरे रब ने जो मुझे हुक्म दिया है, अहलो आयाल का नान नफका मुझ पे लाजिम है, रब का हुक्म पूरा करने के लिए मैं ये काम कर रहा हूँ। बस 8 घंटे भाग दौड़ करे, 10 घंटे करे, 12 घंटे करे, वो मरातब मिलते हैं कि इबादत की वजह से वो मरातब मिल ही नहीं सकते। हजरत मूसा अलैहि सलाम अपनी अहलिया के यहाँ मदियन से मिस्र की तरफ तशरीफ ला रहे थे, सर्दियों का मौसम था, मियाँ बीवी दो बदो जंगल में सफर कर रहे थे, रात का वक्त था, ठंडी हवा चल रही थी, और चलते चलते अचानक अहलिया ने कहा कि मुझे तो बच्चे की विलादत की तकलीफ शुरू हो गई। हजरत मूसा अलैहि सलाम हैरान परेशान थे, या अल्लाह इस शदीद सर्दी में आबादी का दूर दूर तक नामो निशान कोई नहीं है, इतना बड़ा मसला पेश आया, बनेगा क्या, क्या बनेगा? दाएं बाएं देखा, कोई आबादी नजर नहीं आई, दूर पहाड़ के दामन में आग जलती हुई नजर आई। फौरन अपनी अहलिया से कहा कि मुझे पहाड़ के दामन में आग जलती हुई नजर आई है, आप यहीं पे ठहर जाएं, मैं वहां से आपके लिए आग लेके आता हूं, शायद आग ला के मैं कम से कम सर्दी से बचाव का इंतजाम तो कर लूंगा, या फिर वहां कुछ लोग होंगे तो मैं उन लोगों से मसले का हल पूछ लूंगा। इज قال لأهلي امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى। घर वालों को वहीं पे रोक लिया और हजरत मूसा अलैहि सलाम आगे चले। जब पहाड़ के दामन में पहुंचे आग लेने के लिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऊपर से आवाज लगाई, इन्नी अना रब्बुक फखला अलैक इन्नका बिल वादिल मुकद्दस तुवा। जूती उतार दीजिए, आप वादी मुकद्दस में हैं, वादी तुवा में हैं। हजरत मूसा अलैहि सलाम अपनी अहलिया के लिए आग लेने की खातिर गए थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबुव्वत अता खुदा की देन का मूसा से पूछिए अहवाल, खुदा की देन का मूसा से पूछिए अहवाल कि आग लेने को जाएं पैगंबरी मिल जाए। दूसरी जानब खवातीन अगर घर में काम काज करती हैं तो वो ये न कहा करें कि मजबूरी है, कपड़े तो धोने पड़ते हैं, बर्तन तो धोने पड़ते हैं, मजबूरी का लफ्ज़ दरमियान से निकालें। वो ये कह दिया करें कि खावंद की खिदमत, वालदैन की खिदमत, सुसर सास की खिदमत, अपनी औलाद की खिदमत वो अजीम इबादत है कि कई मरतबा इबादत पे वो दराजात बंदे को नहीं मिलते जो खिदमत की वजह से बंदे को मिल जाते हैं। आज से हजारों साल पहले की बात है, एक माँ थी हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम, मक्का मुकर्रमा की संगलाख वादी में अपने नौजाइदा बेटे के हमरा जिंदगी के अय्याम गुजार रही थी। मशकीज़े में थोड़ा सा पानी था, थैले में चंद खजूरी थी, तो हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम रोज़ाना 2-4 खजूरें खा लेती थी, मशकीज़े का पानी पी लेती थी और फिर अपने बच्चे को सीने का दूध पिलाया करती थी। यूं दिन गुजर रहे थे। चंद दिन के बाद खजूरें ख़त्म हो गई, मशकीज़े का पानी भी ख़त्म हो गया, तो ज़ाहिरी बात है कि सीने का दूध भी ख़त्म हो गया, और जब बच्चे को दूध नहीं मिला तो वो भूख और प्यास की शिद्दत से तड़पने लगा, बेताब और बेकरार हो गया। हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम से बच्ची की बेकरारी देखी नहीं गई, भागती हुई गई, करीब सफा नामी पहाड़ी थी, पहाड़ी पे चढ़ गई, दाएं बाएं पानी देखा, पानी नजर नहीं आया, फिर भागती हुई गई मरवा पहाड़ी पे, वहां चढ़ गई, दाएं बाएं पानी देखा, पानी नजर नहीं आया, फिर पलट के आई सफा पहाड़ी पे, पानी देखा, पानी नजर नहीं आया। अपने बच्चे के लिए पानी तलाश करते हुए हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम ने सफा मरवा के दरमियान 7 मरतबा दौड़ लगाई। अल्लाह रब्बुल इज्जत को उस माँ का भागना दौड़ना इतना पसंद आया कि कयामत तक आने वाली इंसानियत के लिए उस भाग दौड़ को हज और उम्रे का हिस्सा बना दिया। तुम्हारा हज उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होगा जब तक तुम उस माँ की तरह दौड़ने लगाओ जो अपने बच्चे के लिए पानी तलाश कर रही थी।
तुम्हारा उम्रा उस वक्त तक कबूल नहीं होगा जब तक तुम उस माँ की याद ताजा न करो जो अपने बच्चे के लिए पानी तलाश करते हुए दौड़ लगा रही थी। तो एक माँ का भागना दौड़ना अल्लाह को इतना पसंद आया है, लगता यह है कि अपनी औलाद को खिलाना पिलाना, खावन की खिदमत करना, सुसर सास की खिदमत करना, वालिदैन की खिदमत करना, इस पे अल्लाह की तरफ से वो मकाम मिलता है जो कई मर्तबा इबादत की वजह से नहीं मिलता। खास तौर पे जब घरों में ये मुअम्मर हजरात बीमार हो जाते हैं, सुसर बीमार हो जाए, सास बीमार हो जाए, तो ख्वातीन बेचारी परेशान हो जाती हैं कि कब तक ये सिलसिला चलेगा और कब तक हमें ये खिदमत करनी पड़ेगी। हालांकि ये इन बेचारियों की नादानी है, ये इनकी गलत फहमी है। सच्ची बात यह है कि इस तरह मरीजों की खिदमत, मुहताजों की खिदमत बंदे पर कुर्ब खुदावंदी के दरवाजे खोल देती है। पुराने जमाने में एक नौजवान था, बड़ा अय्याश बदकार था। ईशा के बाद कहीं अय्याशी की मजलस में चला गया जहां पे शराब कबाब नाच गाना रबाब सब कुछ चल रहा था, वहां पे ये था और आधी रात तक मुसलसल उस मजलस में शरीक रहा। यहां तक कि जब थक गया तो वापस अपने घर की तरफ लौटा। जब घर के करीब पहुंचा तो घर के करीब एक जगह पे झाड़ियां थी, सर्दियों का मौसम था, हवा चल रही थी, तो झाड़ियों के अंदर से किसी कुत्ते के कराहने की आवाज आ रही थी। उसने सोचा कि मैं देख तो लूं कि ये कुत्ता क्यों कराह रहा है, इसको क्या तकलीफ है। चुनांचे ये झाड़ियों के अंदर गया, चांद की चांदनी जोबन भी थी तो नजर आ रहा था, देखा कि एक छोटा सा कुत्ता है एक झाड़ी के अंदर घुसा हुआ है और सर्दी से ठटर रहा है। उसको तरस आया, उसने कुत्ते को उठाया और अपने घर लेके चला गया। घर में कुत्ते के लिए आग जलाई कि गर्म हो जाए, लेकिन जब आग जलाई रोशनी ज्यादा हो गई तो देखा कि कुत्ते के जिस्म पर तो मोटे मोटे जख्म हैं। उसको तरस आया, फौरन उसने पानी गर्म कर लिया, कुत्ते के जख्मों को साफ कर लिया, फिर उस पर दवाई लगाई। अगले दिन फिर कुत्ते के जख्मों पर दवाई लगाई, अगले दिन फिर दवाई लगाई। मुसलसल 18 दिन तक कुत्ते की खिदमत करता रहा। जब वो खारिशी कुत्ता मुकम्मल ठीक हो गया फिर उसने कुत्ते को उठाया, वहां पहुंचा दिया जहां से उसने लिया था। और जब कुत्ते को वहां पहुंचा दिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत की नजर पड़ गई। अल्लाह ताला ने उस नौजवान को अपने नेक लोगों में शामिल कर दिया। आज की दुनिया उस नौजवान को हजरत ख्वाजा नक्शबंद बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। एक बीमार कुत्ते की खिदमत की थी। कुत्ता कितना हकीर मखलूक है। हुजूर ने फरमाया जिस घर में कुत्ता होता है उस घर में रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते। कुत्ता जिस बर्तन को मुंह लगाए, बर्तन को 7 मर्तबा धो लो, 8वीं मर्तबा अच्छी तरह रेत के साथ धुलाई करो, ये कुत्ता इतना हकीर है। लेकिन उस हकीर मखलूक की खिदमत करने पर भी नौजवान को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहां से कहां तक पहुंचा दिया। तो वालिदैन जब बूढ़े हो जाते हैं, सुसर और सास बूढ़े हो जाते हैं, या खावन बूढ़ा हो जाता है, या वालदा बूढ़ी हो जाती है, फिर बीमार भी हो जाए, फिर ये सफेद बाल होते हैं, इन सफेद बालों से अल्लाह हया करता है। अगर इनकी खिदमत कर दी जाए फिर ये अल्लाह से एक मर्तबा दिल से दुआ मांगें तो बंदे की दुनिया भी बन जाती है और आखिरत भी बन जाती है। तो मैं ये बात अर्ज कर रहा था कि हम घर के काम काज करते हैं, दूसरों की खिदमत करते हैं, खेतों में काम करते हैं, अगर हमारी नीयत सही हो जाए तो हमारे रोजमर्रा के काम काज भी इबादत का दर्जा पा लेते हैं। तो आप सोचते होंगे कि फिर कपड़ा धो पहनने के लिए क्या नियत करनी होती है, खाना खाने के लिए क्या नियत करनी होती है, और पानी पीने के लिए सोने के लिए क्या नियत करनी होती है। तो मेरे भाई सारी बातें एक नशिस्त में नहीं बताई जा सकती, इसीलिए बार बार कहा जाता है कि तुम अल्लाह वालों के साथ ताल्लुक जोड़ो, अल्लाह वालों के साथ उठना बैठना करो। नेक लोगों का दामन थामेंगे फिर ये छोटी छोटी बातें समझना आसान हो जाएगा, जिंदगी तो बन ही जाएगी, आखिरत की कामयाबी भी हमारा मुकद्दर बन जाएगी। अल्लाह ताला हम सबको समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।